जा रहा वे सारा स्टेशन वाले पासे जिन्ना किस तरह जड़ा ना कल दी पानी की वजह के नाल तबाही हुई है सारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला दे फजल करम शुक्र और ओदियां रहमतां दे नाल अज दा ब्लॉग करने शुरू ते उम्मीद करने तुसीं सारे खैर खैरियत नाल होवोगे इंशाअल्लाह ताला। जिन्हां दोस्तां ने हाले तक साडा यूट्यूब चैनल सबसक्राइब नहीं किया भी साडा चैनल सबसक्राइब कर लियो और वीडियो नूं लाइक कर दियो, शुक्रिया। मैं बोलन दिया तो बात थल्ले खलो गए ना पिछे तो मेरे मूँह वालू बड़े गौर के नाल वेखी जान डई है कि पापा की करन दे। माशाअल्लाह जी बारिश जी है ना वो फिलहाल रुक गई है। सुबह जड़ा है ना वो अजाना दे टाइम जड़ा है ना उस टाइम तकरीबन जड़ा है ना वो को एक झुट्टी लाई है बारिश ने घंटा सारा काफ़ी ज़ोर दे नाल, लेकिन फिर बाद च जड़ा ना वो सुबह 6 बजे धुप निकल आई सी, 7 बजे 7:30 बजे तक जड़ा ना सूरज निकलिया सी, लेकिन उस तो बाद फिर जड़ा ना वो बदल बहुत ज़्यादा हो गया, सूरज वो पिछे बदलों के नज़र नहीं आन दिया, यानी कि बिल्कुल फिर जड़ा ना वो मौसम बारिश वाला हो गया वे। और जड़ा है ना हवा वो भी तेज़ चलन लग पई है। बारिश का तो फिलहाल जड़ा ना वो 2-3 रोज़ जड़ा ना वो मौसमियात वालियां ने दसे ने कि 2-3 दिन जड़ा ना वो बारिश पैनी है। तो फिलहाल जड़ा ना वो साढ़े ते एरिए जड़ा ना पिंड के आले दुआले जड़ा है ना चौवां पासे वो पानी पानी खलोता आवे। हर पासे जड़ा ना वो जिन्नियां भी ज़मीनां ने हर ज़मीन दे विच जड़ा ना वो चौवां पासे पानी खलोता आवे। किसान भरा जड़े ना जिन्हें जिन्हें मुंजी नहीं भी ना लानी है वो भी पैलियां क्योंकि गिलियां हो गई ने, कई लोगों ने तो वाहियां भी नहीं सन कि मुंजियां पता नहीं लगनियां ने कि नहीं लगनियां, डीजल बहुत महंगा वे, लाइट भी पूरी नहीं होंदी है। लेकिन हुण बारिशां होईयां ने पैलियां दे विच जड़ा ना जमीनां 'च पानी खलोता है, जिहदी वजह दे नाल जड़ा ना वो हर बंदे जड़ा ना उन्हें कद शुरू कर दिता वे कि चलो कोई थोड़ी बहुती जड़ा है ना वो औखे हो के सौखिया हो के जिस तरह करके भी है ना वो मुंजियां फसलां जड़ियां ना धान दियां वो काश्त करनियां थोड़ियां बहुत। मैं फिलहाल जड़ा ना वो छत चढ़िया सा कि अजकल जड़ा ना वो परिंदे वगैरह जड़े ने उन्होंने भी दाना वगैरह जड़ा ना वो थोड़ी जी मुश्किल होंदी है उन्होंने वास्ते, क्योंकि बारिशां होईयां होंदियां ने और बाहर कीड़े मकोड़े खाण नूं भी नहीं मिलते क्योंकि पानी खलोता है हर पासे। दाने वगैरह लैके आया हाँ थोड़े सारे कि छत पर जड़ा ना वो सुट देने, एक तो सवाब का काम है और दूसरा जड़ा ना परिंदे वगैरह वो खा लैंदे। कोशिश करा करो कि तुसी भी छत्तां दे उत्ते अगर धुप वगैरह है तो पानी लाजमी रखा करो इन्हां दिनां च, क्योंकि प्यास परिंदे जड़े ने ना गर्मी बहुत ज़्यादा होंदी है। खैर हूँ तो हफ्ता हो गया कि बारिशां दा मौसम है, लेकिन धुप्पां वगैरह दे विच जड़ा ना वो कोशिश करा करो कि छत्तां दे पानी का इंतजाम लाजमी करा करो और दाना वगैरह जड़ा ना वो लाजमी सुट्टिया करो। तो 1-2 जगह तो मैं मुख्तलिफ जड़ा ना वो दाने वगैरह सुट देंगा ताकि परिंदे वगैरह जड़ा ना वो आराम नाल खान। की क्या कवा कवा किधर है? वो कवा बैठा है ना उत्ते, हाथ विच मेरे दाने सन ते वो वेख के ना कवे ते आ गए ने ते फातिमा उन्होंने वेख के ते ओ करन डई है। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਛੱਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜੇ ਸਾਰੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉੱਚੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੇ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਪਰਿੰਦੇ ਵਗੈਰਾ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਖਾ ਲੈਣਗੇ। ਛੱਤ ਤੇ ਨਾ ਪਰਿੰਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਧਰ ਵੀ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਰਨ ਡਿਆ ਉੱਤੇ ਭਾਂਡੇ ਖੇਡਣ ਡਿਆ ਖੁੱਤੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਹੈ जी। अब्दुल्ला छत के उत्ते मिट्टी पान दिया ही साढ़े वाली ना दीवार के नाल नाल, ते वो मेरा ख्याल छत वगैरह चौंदा है ना बारिशों के विच ते मिट्टी सुट के ना हुण अब्दुल्ला उत्ते बंटे खेलन लग पिया वे। अब्दुल्ला ने जी माशाअल्लाह बकरियां रखियां ने, कोई 50 बकरियां ने
छोटियां वड्डियां सारियां मिला के ना, ते वो अंदर बजियां रही ना बारिशां दे विच। बारिशां लगातार काफ़ी ज़्यादा जिहड़ा ना 2-3 दिन तो जो बारिशां जी होण लगियां ते माड़े मोटे ते छत तुहानूं पता कि चोन लग पैंदे ने। ते ओह पिड़ां दी मिट्टी दे विचों जिहड़ा ना चाचा मिट्टी पुट्ट के लियाउण डिया वे ते अब्दुल्ला नूं फड़ांदा ते अब्दुल्ला दीवार दे नाल नाल जिहड़ा ना ओह छत ते पाण डिया वे। फिलहाल जी बारिश हल्की हल्की जिहड़ा है ना ओह यानी कि चंद कणियां जिहड़ा ना वो स्टार्ट फिर दोबारा हो गई ने। बारिश का फुल मोड़ अज बनया में ते मैनू पता लगा सी कि चविंडे के एरिए दे विच जिहड़ा ना पानी वो बहुत ज़्यादा आया, बहुत ज़्यादा फिरदा पे चविंडे दे 4 चफेरे। ते मैनू फिलहाल जिहड़ा ना चविंडे कम भी है छोटा जिहा, ते चविंडे कम वास्ते भी निकलने आ, नाल लेने बच्चों नूं, नाले थोड़ा जिहा इंजॉय करके आने आ, नाले जिहड़ा ना तुहानूं सारिआं नूं चैक करवाने आ कि पानी दी इस टाइम जिहड़ा ना वो की सूरत हाल है, की कंडीशन है, किस हिसाब दे नाल जिहड़ा ना पानी फिरदा। पर मेरा फिलहाल जिहड़ा ही ना नाला डेक साडे करीब ही तकरीबन चंद किलोमीटर के फासले के उत्ते वे, ते पानी तो उत्थे भी बहुत ज़्यादा इस टाइम आए वे कि मेरा तो ज़हन ये सी कि उधर नूं जाण दा, लेकिन फिलहाल मैनूं चविंडे कम एक अर्जेंट, उहदे वास्ते चविंडे जाना पैना। ते पानी इस साइड ते भी बहुत ज़्यादा, चविंडा भी जिहड़ा ना तकरीबन 2-3 हिस्से उहदे जिहड़े ने महल्ले वो डुब्बन डे ने, ते खास करके डुब्बनपुरा महल्ला है वो ही डुब्बन डिया वे। ते फिलहाल जिहड़ा ना चविंडे चलने नाले भरावां नूं चैक करवाने आ कि सूरत हाल है पानी दी इस टाइम चविंडे दे इर्द गिर्द। चले आ जाओ, चलो नीचे। चलाओ मैं उठाऊँ। जी इन्हें परसों डिग के ना नक के उत्ते सट ला ली सी, बैड के उत्ते चढ़ के खेलती ही पे डिग्गी है। बैड की ढो के उत्ते जिहड़ा ना वो नक बेचारी का वजा ही ते फिस गया। आई किधर हुई है, आई किधर हुई है? असीं दोए बह के ना ते निकल आए हैं, उन्होंने पिछे छड्ड आया, मिट्टी च खेड़दा ही, पता हत्थ धोन लग पिया ते नाल ही रोना शुरू इहने कर दिता। जनाब चविंडे का डुब्बनपुरे महल्ले वाली साइड का जिहड़ा ना मंजर, इस साइड तो वो सामने जिहड़ा ना लाइना ने मकान जिन्ने भी ने ना पानी च सारे डुब्बे दे ने, तोड़ पानी पानी है। और तुहानूं दस्सने आ कि इस साइड तो जिहड़ा है ना आ रहा है पानी सारा। कम अज़ कम जिहड़ा ना कोई 4-5 फुट पानी जिहड़ा ना वो चढ़िया हुआ, दीवार पानी की वजह के नाल सारी डिग पई है। तोड़ जिहड़ा ना चविंडे वाली साइड है वो फ्लोरा रोड है, वो सामने जिहड़ा वे उस साइड तो पानी आ रहा वे। और यह जिहड़ा ही रोड ते खड़े हैं ना, यह मजीद वाली रोड है, वो सामने जिहड़ा ना सुपीरियर कॉलेज है, ते यह मजीद वाला रोड है, यह ही चविंडे के बाहर वाले पासे खलोते हैं। पानी जिहड़ा है ना उधर नूं जा रहा वे, सारा स्टेशन वाले पासे नूं जिन्ना भी है ना स्टेशन वाली साइड नूं पानी जान दिया है। फिलहाल जिहड़ा ना तुहानूं दूसरे पासे चलने और उधरों जिहड़ा है ना वो तुहानूं अपडेट वहाने आ। अच्छा जी, है कल का जिहड़ा है ना बारिश की वजह नाल कल रोड के उत्तों दी सारा पानी जान दिया सी। और यह देखो कि किस तरह जिहड़ा ना कल दी पानी की वजह के नाल तबाही हुई है सारी। तोड़ मिट्टी रुड़ के नीआं हन इत्थे भरियां, वो भी सारियां रुड़ गई ने, उत्थों तक जिहड़ा ना मिट्टी सारी इट्टां रुड़ के तुर गई ने। सारी पानी की वजह के नाल तबाही हुई है रोड की। अज फिलहाल जिहड़ा ना पानी उहदा लैवल थोड़ा जिहा डाउन होया क्योंकि राती बारिश रुक गई सी। मैं तो सोचा कि अज फिर जिहड़ा ना वो बारिश की चंगी भली झुट्टी लगेगी,
लेकिन आ चेक करो साया नज़र आ रहा, धुप बेहतरीन जड़ा ना वो धुप निकल आई है। मौसम फिलहाल जड़ा ना वो खुल गया वे। मैं काफ़ी देर का जड़ा ना वो इत्थे छावें हौडी ते बैठा हाँ, हमें हवा दे विच आण के ना ते बैठा हाँ, नैट यूज़ करन दिया हाँ, टिकटॉक चलान दिया हाँ, वीडियो वगैरह बनांदा हाँ पिया। ते हुण फिलहाल जड़ा है ना वो चलिए, क्योंकि अजान पहली जुम्मे दी हो गई है। जुम्मे दी जाके तैयारी करिए कि तुसी भी सारे भरा जड़ा है ना वो नहा धो के ते जुम्मा पढ़न वास्ते जाओ। हाल ये ही चाहते इजाज़त, बहुत सारी दुआवां दे नाल अपना बहुत सारा ख्याल रखा जे, दुआवां च सानू भी याद रखा जे। अल्लाह हाफिज़।